नमस्कार दोस्तों, अपने यूट्यूब चैनल गार्गी डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज की हमारी विजिट है डिस्ट्रिक्ट करनाल, गांव गोगड़ीपुर, जिसमें हम आपको एक हाईटेक डेयरी फार्म का वीडियो बना रहे हैं। उसके बारे में आपको बताएंगे। आप नए पशुपालकों से निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और शेयर करें। आज अब आपको मान डेयरी फार्म, डिस्ट्रिक्ट करनाल, गांव गोगड़ीपुर में दीपक सर, नमस्कार सर। नमस्कार जी। आपको ये फार्म कितने दिन हुए करें? मेरे को ये फार्म 2 साल हो गए हैं। 2 साल हो गए आपको। कैसे प्रेरणा मिली आपको करने की? मेरे को ये प्रेरणा मिली थी, सोनीपत में रहते हुए मैंने एक फार्म देखा था जाटी गांव में, बिनसर फार्म। हाँ जी, हाँ जी। वहाँ पे एक इंजीनियर दोस्त हैं हमारे, हाँ जी। उनने ये फार्म किया था। हाँ हाँ। काफ़ी बड़े लेवल का फार्म है। हाँ उनसे हाँ। प्रेरणा मिली थी। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपको कितने दिन हो गए इसको किए? 2 साल के करीब हो गए। 2 साल के। शुरुआत कैसे करी आपने? शुरुआत मैंने पहले उनके फार्म की विज़िट करी। हाँ हाँ। सोनीपत में। जी जी। वहाँ मेरे को काफ़ी अच्छा महसूस हुआ। हाँ हाँ। और उससे अलग हमने एक और बैठ के घर में ये सोचा हम्म। कि हमारी खुद की डेयरी है जो 35 साल पुरानी है शहर में। अच्छा अच्छा। मिल्क। और दूध जो आता था बाहर से, हाँ। उसकी क्वालिटी धीरे धीरे घटती जा रही थी। कस्टमर और कंप्लेंट ज़्यादा आ रही थी। हाँ जी। हाँ। तो उसके लिए हमने यूँ सोचा कि अपना फार्म किया जाए, जी, जी। जिससे अपना दूध प्रोड्यूस किया जाए और हाँ, अच्छी हाँ। क्वालिटी दी जाए कस्टमर अच्छा। को। तो आप धीरे धीरे, जैसे एक गाय ले आए, किस तरह से आपने कैसे इन्वेस्टमेंट किया? कितनी गायों से शुरुआत की ऐसे? मैंने शुरू में 4 गायों से शुरुआत की, 4 गायों से। जो कि मेरे फादर ने हाँ हाँ। रखी थी। जी। उस टाइम हमें इतनी नॉलेज नहीं थी। हम्म। तो धीरे धीरे हमने फादर को अपने कन्विंस किया जी। उसके लिए कि भी हम भी फार्म करना चाह रहे हैं हम्म। और अपने ही डेयरी पे बेनिफिट रहेगा उसका। जी। दूध सारा सप्लाई अपनी डेयरी पे आएगा, प्रोडक्ट बनेंगे। तो उसके बाद हमने हमारे जो वेटनरी सर्जन है डॉक्टर अरविंद, हाँ हाँ। तो उनसे सलाह मशवरा किया, तो उनने इसमें काफ़ी मदद की। जी जी। उनने हमारा लोन पास करवाया कि मैं आपको लोन, गवर्नमेंट प्रोटेक्टेड लोन जी जी। करवाऊंगा और उसमें आपको परचेज करने में हेल्प मिलेगी। तो उन्होंने हमारा 50 एनिमल्स का हाँ हाँ। लोन सेंशन करवाया। तो आपको जैसे कि सारा काम शुरू हो गया, क्या क्या कुछ परेशानियां भी आई होगी आपको शुरू में? किसी बीमारी का नॉलेज वगैरह डेयरी के बारे में क्या कुछ परेशानी आई, आप बताओगे थोड़ा? हाँ, परेशानी शुरू में थोड़ा महसूस होता है। हाँ हाँ। शुरू में ऐसा भी लगता है कि ये क्या कर लिया कुछ लोग भी कहते हैं। पर धीरे धीरे यूँ महसूस हुआ, हम इसमें फिर भी जुटे रहे। सभी ने यूँ कहा भी कि आप इतने पढ़ लिख आप इस डेयरी बिजनेस में घुस रहे हैं कि भी क्या करोगे। हाँ हाँ। लोगों की मेंटेलिटी, जो धारणाएं होती है, नेगेटिव थॉट्स होते हैं, वो आपको झेलने पड़े कुछ दिन। लेकिन आज वो क्या कहते हैं आपको काम देख के? क्या कुछ उनको कुछ दिखता तो होगा, आपने इतने बड़े लेवल पे गए हो। वही जो उस टाइम हमें नेगेटिव थॉट्स दे रहे थे। हाँ हाँ। आज वही हमारे लिए क्लैपिंग कर रहे हैं कि अच्छा है। हाँ। तो आपके यहाँ पे कितने पशु है? मेरे पास इस टाइम छोटे बड़े 60 पशु हैं। 60 पशु आपके पास। 2 साल पहले इन्होंने जैसे कि 2-4 पशुओं से शुरू किए थे, आज 60 पशु हो चुके हैं। आप अपने फार्म पे जो बछड़ियाँ तैयार होती है उनको करते हो? हाँ जी, बिल्कुल। हम ब्रीडिंग करते हैं, हाँ। ब्रीडिंग करते हैं। हाँ हाँ। वर्ल्ड वाइड का सीमन यूज़ करते हैं। आप थोड़ा सा अपने फार्म की विजिट करवाओगे? हाँ जी। तो ये आप देख सकते हैं, एक मिल्किंग स्टेशन है। हाँ हाँ। ये मिल्किंग पार्लर है, जहाँ पे 4 बकेट्स का मिल्किंग पार्लर है, जो कि हमने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट ना करते हुए एक देसी तरीके से उसको बनाया है। देखो, आप देख सकते हो कि आपने युवा पशुपालकों को प्रेरणा मिलेगी। इस तरह से एक ही स्टेशन पर 4 गांव की एक साथ मिल्किंग हो जाती है और ये कॉस्ट भी कम आई हो। कितने रुपए कॉस्ट आई होगी इसकी? लगभग 70,000 रुपये कॉस्ट आई थी। अच्छा। जो कि एक कंपनी लगभग कंपनी से बनवाए तो इसको 7-8 लाख 7-8 लाख रुपए की आती है, जो कि आप एक प्रेरणा का स्रोत है। ये कहीं ना कहीं आप लोगों को सीखने को मिलेगा। आप जो जैसे कि इनको फीडिंग में क्या देते हो, कितना क्या फीड देते हो, किस तरह का फीड देते हो गायों को, आप थोड़ा सा उसके बारे में गौर फरमाओ। जो भी गायों को जो मिल्किंग में है, ताज़ी मिल्किंग में है, हाँ हाँ। उनकी एनर्जी बनाने के लिए, अच्छी एनर्जी उनको देने के लिए एक अच्छा फीड यूज़ करते हैं। जैसे कारगिल भी हम वर्जन 4000 यूज़ कर रहे हैं। हाँ हाँ। इसमें काफ़ी अच्छा एनर्जी और फैट का सोर्स है।
और वो रोस्टेड भी है। अच्छा, तो आप एक चीज़ बता सकते हो आपकी, जैसे कि एक गाय को प्रतिदिन कितना दूध देती है एक गाय? एक गाय मेरे पास 20 लीटर से लेके 55 लीटर तक वाली गाय है। 55 लीटर तक की गाय है। आप मिनिमम बीच की एवरेज भी मान ले तो आप 30 लीटर वाली जो गाय है, 30 लीटर की गाय को आप डेली का सूखा फीड कितना देते हो एक दिन का? उसको डेली का 10 किलो 10 किलो सूखा फीड देते हैं। प्रति किलो कितने रुपए कॉस्ट आती है फीड की? प्रति किलो लगभग 31-32 रुपए कॉस्ट पड़ती है। ये मान के चलो आप 300 रुपये का फीड एक गाय को दे देते हो, 300 रुपये का। और दूध का आपका क्या रेट रहता है? दूध का रेट हमारा दुकान पे जो सेल होती है वो एवरेज 55 रुपए के आसपास। 55 रुपये की, 50 रुपये की दर से भी मान के चले तो आपका ये 1500 रुपये का दूध एक दिन का एक गाय से आप ले लेते हो। और लेबर चार्ज वगैरह सारा लगा के आप कितना लग जाता हो? 500 रुपये के आसपास आ जाता होगा खर्च, या कम आता है? या 500 रुपए हरा चारा, सूखा चारा, लेबर चार्ज 500 रुपए प्लस 500 रुपये प्लस जाता है। तो आप इसके अलावा भी आप डेयरी प्रोडक्ट भी क्या कुछ बनाते हो? हम डेयरी प्रोडक्ट में दूध, घी, मक्खन, अच्छा। पनीर, हाँ। दही, फ्लेवर्ड मिल्क, 3-4 टाइप के फ्लेवर्ड मिल्क हैं, फ्लेवर्ड लस्सी हैं, वो सभी आइटम बनाते हैं, तैयार करते हैं। वो जैसे आपका पनीर है, वो उसका क्या रेट रहता है पनीर का? पनीर हमारा 280 रुपए किलो सेल करते हैं। अच्छा, जो आप एक चीज़ और बताओगे हमारे को, जैसे कि दूध को सप्लाई करने में ज़्यादा प्रॉफिट है या फिर अपने प्रोडक्ट बनाने में ज़्यादा प्रॉफिट? प्रोडक्ट बनाने में ज़्यादा प्रॉफिट है। प्रोडक्ट बनाने में ज़्यादा प्रॉफिट है। तो आप देख सकते हैं कि जो आप खुद के ही प्रोडक्ट बनाए तो उसमें ज़्यादा प्रॉफिट बता रहे हैं हमारे दीपक सर, जो करनाल डिस्ट्रिक्ट से हैं, गांव घोगड़ीपुर से है। हम आपकी विजिट करा रहे हैं इनके फार्म पे, अच्छी नॉलेज देते हैं। तो अगर हम सेल करेंगे तो हाँ। 30-35 रुपए के ऊपर नहीं जाता। और उसको प्रोडक्ट बना के बेचेंगे तो 55-60 रुपए का हाँ, जाता है। अच्छा। बोलते हैं गर्मी कम से कम आती है। और आप जो ये खाद होता है इसका क्या कुछ करते हो खाद का? हम खाद जो है जितना भी गोबर होता है उसको 2 तरीके से यूज करते हैं। हाँ। एक तो गोबर गैस प्लांट लगा रखा है हाँ हमने, जी। उसमें यूज होता है। हाउस होल्ड में जितनी गैस लगती है वो भी चलता है, और हमने गोबर गैस की भट्टी लगा रखी है। हाँ। और उससे अलग हम जो गोबर बचता है उससे केचुआ खाद तैयार केचुआ खाद तैयार करते हैं। केचुआ खाद तैयार करते हैं आपने कहाँ पे ट्रेनिंग ली इसकी, क्या कुछ पता? मैंने इसकी NDRI से ली थी। NDRI करनाल में ही है इनके पास में ही, वहाँ से इन्होंने ट्रेनिंग ली है। तो कितने दिन की ट्रेनिंग थी आपकी? वो थी जी 5 दिन की ट्रेनिंग। वो भी बनाते हैं केचुआ खाद? केचुआ खाद बनाते हैं। मैंने शुरू में केचुआ वहीं से परचेज किया था। अच्छा। उन्होंने मेरी मदद करी थी। केचुआ किस वैरायटी का होता है ये? जी, किस वैरायटी का केचुआ होता है? एक आम केचुआ होता है, कैसा होता आम है? केचुआ तो मिट्टी खाता है। ये हाँ। इंसिनिया फिटिडिया नाम का केचुआ है। अच्छा। जो गोबर खा के खाद तैयार करता है। जी, दो पशुपालक हमारे बता रहे हैं इंसैनिया फिडी नाम का केचुआ होता है जो कि खाली गोबर ही खाता है। जो आम केचुआ होता है हमारे खेतों में वो मिट्टी खाता है, वो अलग केचुआ होता है। कुछ पशुपालकों के मन में ये धारणा रहती है कि केचुआ तो केचुआ होता है। केचुआ में भी काफ़ी वेराइटी होती है। तो आप हमारे को दिखा सकते हो कि केचुआ खाद कैसे बनती है? तो आप देख सकते हैं केचुआ खाद हमारे युवा पशुपालक है जो दीपक मान सर जी हैं, वो हमारे को केचुआ खाद बताएंगे किस तरह से बनाते हैं। आप देख सकते हैं इनके फार्म पे खाद की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि 60 पशु इन्होंने बताए हैं। तो प्रतिदिन कई क्विंटल जो खाद की मात्रा है वो बनती है, उससे ये इनकम सोर्स ले रहे हैं। केचुआ आप देख सकते हैं। ये जैसे हमने ये गोबर का ढेर लगा दिया। हाँ। इस गोबर को ढेर को हमें ठंडा करना पड़ेगा। 1-2 दिन पानी का छिड़काव करके उसको काट लगाना पड़ेगा। जी। सफ़ेद पपड़ी, इस प्रकार की सफ़ेद पपड़ी नहीं जमने देनी। अच्छा। उसके बाद इसमें हम केचुआ छोड़ सकते हैं। इसका टेम्परेचर लगभग 35 डिग्री के आसपास, 37 डिग्री से 35 डिग्री के बीच में मेंटेन रखना पड़ता है। अच्छा, आप जैसे कि गोबर को 2-3 दिन रखते हो, उसमें कुछ और भी मिलाते हो गोबर से अलावा? कुछ मिलाने की जरूरत पत्ता वगैरह? हाँ, पत्ता मिला सकते हैं। पत्ता मिला आप सकते अपना रसोई का जो भी कचरा होता है, वो भी इसमें डाल सकते हैं। हाँ। तो आप कुछ केचुआ दिखा सकते हैं अगर आपको दिखे तो? ये आ गया। आपने तो बताया था, क्या नाम है केचुए का इसका? इंसिनिया फिटिडिया। इंसिनिया फिटिडिया नाम का केचुआ है जो खाली खाद ही खाता है। हमारे पशुपालक ने, दीपक सर ने बताया है, बहुत ही अच्छी जानकारी दी है। तो इसका क्या रेट रहता है? खड़े होकर बताना थोड़ा। इसका रेट लगभग थोक में हाँ। लगभग 10 रुपए किलो के आसपास रहता है। 10 रुपये किलो। हाँ जी।
और अगर आप रिटेल में बेचेंगे तो ये 25 रुपए किलो तक बिक जाता है। हाँ जी। तो आपकी सप्लाई कहाँ पे है इसकी ये केचू? हमारी खुद शॉप से ही अपनी जो अच्छा। डेयरी है शायद, हाँ, हाँ। उस पे से ही सप्लाई करते हैं। जो हमारे आपके कस्टमर हैं है। दूध, घी के, हाँ। वो अपने पर्सनल गार्डन लॉन के लिए या गमलों के हाँ लिए ले जाते हैं। जी जी जी। तो बहुत ही अच्छी जानकारी दी है सर ने। और जो एक साइड में हम देख सकते हैं काफ़ी तादाद में गोबर पड़ा हुआ है, ये इसमें भी हमने केचुआ छोड़ रखा है। छोड़ दिया है इसमें भी। ये इधर तैयार है हाँ हाँ। और ये तैयार खाद दिखा वाला सकते हो आप। खाद है, वो छना हुआ, इसको छानना पड़ता है। वो तो ये आप है। साथ में छलनी देख सकते हो, इसमें छान के एक बिल्कुल नरम टाइप का बन जाता है। ये बहुत ये एक चाय की पत्ती की तरह चाय की पत्ती की तरह बिल्कुल मुलायम नरम बन जाता है। बहुत ही अच्छी जानकारी दी है।